वेलकम टू HPG के स्टडी पॉइंट। तो आज ये हमारा JOA-IT पोस्ट कोड 817 का 10 फरवरी 2022 का टाइपिंग टेस्ट पेपर है। तो इसमें आपके टोटल स्ट्रोक्स हैं 1741 और टोटल वर्ड्स है 348। तो आप यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को शेयर करें।